देखो 13,454 किलोमीटर बाइक चली हुई। बाइक के इंजन में इतनी ज़्यादा साउंड है, चेक करो। अब इन भाई साहब को किसी ने बता दिया जिसकी टाइमिंग चैन है ना, इंजन के अंदर जो टाइमिंग चैन पड़ी होती है वो ख़राब हो गई। पता नहीं किस मिस्त्री ने बताया कि टाइमिंग चैन ख़राब हो गई है। एक्चुअली में इसकी टाइमिंग चैन ख़राब ही नहीं हुई है। आगे वीडियो में आप लोगों को इसका जो साउंड है, साउंड भी अच्छे से सुनाऊंगा और कैसे साउंड को ठीक करना है बिल्कुल फ्री में, वो भी बताऊंगा आगे वीडियो में। तो बस आप लोगों को करना क्या है, वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना है। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल टेक्नोलॉजी बाइक व्लॉग। मेरा नाम है इम्तियाज़। तो आज आई हुई मेरे पास हीरो की पैशन प्लस BS6 बिल्कुल न्यू मॉडल बाइक है और टोटल चली हुई है 13,400 किलोमीटर चली हुई है। एक मिनट में आप लोगों को इसका जो मीटर है मीटर दिखा देता हूँ। बाकी इंजन में बहुत ज़्यादा आवाज़ आने लगी है, बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही है इंजन में। चेक करो, ये ट्रिप है। अब इसके नीचे अभी मीटर किलोमीटर दिखा, देखो 13,454 किलोमीटर सिर्फ बाइक चली हुई है। बाइक बिल्कुल न्यू है। जैसे ही स्टार्ट करते हैं इंजन का साउंड सुनो। आप लोगों ने साउंड सुना, नई बाइक है और इतना ज़्यादा साउंड है इंजन के अंदर कि मैं क्या बताऊं भाई। 13,000 बाइक चली हुई सिर्फ। अब मुझे जो इसकी आवाज़ लग रही है ना, वो है रॉकर की आवाज़, टाइफिट की आवाज़। इसकी जो टाइफिट है, टाइफिट मुझे लगता है बहुत ज़्यादा लूज हो गई, इस वजह से इंजन में काफ़ी ज़्यादा आवाज़ आने लगी, टक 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 की। तो इसका मैं एक बार टाइफिट कवर ओपन कर लेता हूँ। 17 नंबर की रिंच पाना लगा लेना तो खुल जाएगा टाइफिट कवर का बोल्ट। उसके बाद अब इसकी जो रॉकर है, रॉकर चेक करते हैं हम। रॉकर काफ़ी ज़्यादा लूज है भाई, इसीलिए तो इतना ज़्यादा इंजन में आवाज़ आ रही है। तो चलो, ये चीज़ हमको मतलब ऊपर वाला हमने एक रॉकर चेक कर लिया। दूसरा रॉकर जो लगा हुआ है वो नीचे लगा हुआ है यहाँ पे, इस वाले बोल्ट पे। तो इस वाले बोल्ट को भी ओपन करते हैं और इस रॉकर भी चेक करते हैं कि ये वाला भी तो लूज नहीं है, क्योंकि जो इंजन की आवाज़ जिस हिसाब से आ रही ना, बाइक चलाने में मज़ा नहीं आ रही है। बाइक का पिकअप ख़त्म हो जाता है अगर बहुत ज़्यादा लूज है रॉकर, तो मज़ा नहीं आती चलाने में। बिल्कुल इंजन में इतना ज़्यादा साउंड आ रहा है। इस बोल्ट को ओपन करते हैं और इसके नीचे वाला जो रॉकर है उसको भी चेक कर लेते हैं, हो सकता है वो भी लूज हो। पहले इसको ओपन करते हैं, ठीक है, उसके बाद ही पता चलेगा। चलो इसको मैं निकाल लेता हूँ बाहर। अब चेक करते हैं दूसरा वाला रॉकर। 2 रॉकर होते हैं, तो ये वाला, ये एक मिनट, हाँ अब चेक देखते हैं। देखो ये ऊपर नीचे की प्ले इसमें हल्की सी है और इसमें अगर चेक करें, देखो साइड की प्ले वो चलेगी, लेकिन अप डाउन की प्ले इसमें बहुत ज़्यादा है। इसमें बहुत ही ज़्यादा अप डाउन की प्ले। और थोड़ा करीब से आप लोगों को दिखाने की कोशिश करता हूँ मैं। देखना गौर से, बिल्कुल ध्यान से देखो। थोड़ा ब्लर हो गया यहाँ पे, इसको थोड़ा सा सही करते हैं कैमरे को पहले, उसके बाद हाँ अब देखना, देखना भाई। हाँ ये देखो, देखो अप डाउन की बहुत ज़्यादा प्ले है। जो आवाज़ आ रही ना, वो इसी की आवाज़ है। यही रॉकर आवाज़ कर रहा है, क्योंकि इतनी ज़्यादा प्ले नहीं चलेगी। पहले इसको टाइमिंग पे लेते हैं, मतलब जिसकी टाइमिंग ना, टाइमिंग पे लेना पड़ेगा, उसके बाद ही इसका जो रॉकर है वो सेट करेंगे। तो चलो, चाबी ऑफ है। यहाँ पे एक बार नीचे किक लेंगे, दबा के रखना, बस ये नीचे चली जाए बस। अब देखते हैं, टाइमिंग पे आ गई होगी तो ये हाँ टाइमिंग पे तो पता चल रहा है। और ये वाला भी ठीक है। चलो अब इसका जो रॉकर है, रॉकर को सेट करते हैं। अब सेट कैसे करना है वो आप लोगों को बता देते हैं। तो अभी फ़िलहाल ये वाला जो रॉकर है, एक मिनट, ये
ऊपर वाला इस, हाँ देखना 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 लूज कितना ज़्यादा है, देखो बहुत ज़्यादा लूज है ना। इसको टाइट करने के लिए 8-9 का पाना लेना है और बोल्ट को लूज करना है। ठीक है, बहुत अच्छे से समझा रहा हूँ, बहुत करीब से इसको लूज कर लेना। जगह कम पड़ रही ना, जगह है नहीं, पाना अब सही से बैठ नहीं रहा है। इसको ये लूज हो गया लूज। अब बोल्ट को, ये वाले बोल्ट को लूज करना, ठीक है, ये वाले को। अब इस वाले नट को टाइट करना है। ये जितना हाथ से जा रहा है उतना टाइट कर लेना है बस। अब इसको वापस से टाइट करना और चेक करना, अप डाउन की प्ले बिल्कुल ज़रा से भी नहीं है, साइड की प्ले है। अप डाउन की प्ले हल्की है, बिल्कुल हल्की। साइड की प्ले वो चलेगी, लेकिन अप डाउन की प्ले वो बहुत ज़्यादा नहीं चलेगी, बहुत कम रहना चाहिए, बिल्कुल कम। अभी ये वाला रॉकर सेट हो गया है, तो इसको मैं टाइट कर देता हूँ, जो बोल्ट ऊपर का है बस। अब देखते हैं, अप डाउन की प्ले बिल्कुल नॉर्मल, साइड की प्ले में कोई प्रॉब्लम नहीं होती, अप डाउन की प्ले में ही प्रॉब्लम होती। चलो ये सेट हो गया, ये बिल्कुल ठीक है। देखो थोड़ी सी बिल्कुल हल्की प्ले। अब नीचे वाला देखते हैं, एग्जॉस्ट साइड वाला, तो ये बिल्कुल ठीक है, ये बिल्कुल ठीक है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं, ये बिल्कुल ठीक है रॉकर। अब इसका जो बोल्ट है, बोल्ट लगा देता हूँ और लगाने के बाद बाइक को स्टार्ट करके चेक करते हैं जो इंजन का साउंड था वो गया कि नहीं गया। चलो इसको लगा देना है और जो ऊपर वाला उसको लगा के इन दोनों बोल्ट को टाइट कर लेता हूँ मैं। और इसको बहुत प्यार से टाइट करना, बहुत ज़्यादा ताकत लगा दोगे बोल्ट टूट जाएगा, क्योंकि ये लोहे का बोल्ट नहीं है। चलो गिर गया, वापस से इसे लगाते हैं, बिल्कुल आराम से टाइट करना है। पहले हाथ से चढ़ाना, उसके बाद में पाना यूज करना है। चलो इसको टाइट करते हैं और अब जो है बाइक को स्टार्ट करके जो साउंड है, साउंड सुनते हैं, जो साउंड आ रहा था वो गया कि नहीं। बिल्कुल साइलेंट है। A few moments later. फाइनली गाइस, इस बाइक में जो इंजन साउंड की प्रॉब्लम थी वो हो चुकी है सॉल्व। क्या मैंने टाइमिंग चेन चेंज किया? टाइमिंग चेन नहीं चेंज किया। टाइमिंग चेन की आवाज़ ही नहीं थी, वो थी आवाज़ रॉकर की। रॉकर को मैंने सेट किया, बस सारी आवाज़ गायब हो गई। अगर आप लोगों के बाइक में भी ऐसी साउंड आती है तो करना क्या है, वीडियो में आप लोगों ने देख लिया, बस यही काम करवा लेना है। बाकी जो साउंड है वो बिल्कुल गायब हो जाएगी। यार 13-14 हज़ार किलोमीटर पे क्या टाइमिंग चेन ख़राब होती है? आप लोग कमेंट्स करके बताना। नई बाइक पैशन प्लस बिल्कुल न्यू BS6 बाइक 14,000 चली है, टाइमिंग चेन कैसे ख़राब हो सकती है? मैंने फ्री में इसे ठीक करके दी है। बाकी चलो ये वीडियो करते हैं एंड। ये वीडियो कैसी लगी आप लोग मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताना। अभी तक आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर कर देना। और मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, क्योंकि सब्सक्राइब नहीं करते हो और लाइक नहीं करते हो। मिलते हैं नेक्स्ट और बेस्ट वीडियो के साथ।